एक दिन एक बिल्ली ने चूहों के साथ शर्त लगाई कि वो बिना म्याऊं किए घर से बाहर निकल सकती है। वो खुद को धैर्यवान समझ रही थी और सोच रही थी कि कितना मुश्किल हो सकता है चुपचाप बाहर जाना। तभी चूहे बिल्ली से पूछते हैं, क्या तुमको लगता है तुम ये कर पाओगी? बिल्कुल चुपचाप, बिना किसी आवाज के? बिल्ली मुस्काते हुए कहती है, देखते जाओ कैसे मैं करती हूं। लेकिन जब बिल्ली के द्वारा निभाने की कोशिश की गई तो वह खुद को रोक नहीं पाई और म्याऊं कर दी। चूहे हंसने लगे और बोले, हमने कहा था तुम इस चुनौती को पूरा नहीं कर पाओगी।